देखिए फ्रेंड्स, ये ऑडियोज कंपनी का 32 इंच का एलईडी टीवी है। इसका पिक्चर ओके था और नो साउंड प्रॉब्लम था। तो मार्केट में मुझे इस टाइप के स्पीकर नहीं मिले बॉक्स। तो मैंने देखिए इसके ओरिजिनल स्पीकर है ये दो, ये और ये, इसके अंदर से मैंने निकाल दिए और इसमें सिर्फ स्पीकर लाके इस टाइप के बिठा दिए दोस्तों। देखिए, तो इसका साउंड मैं अभी आपको आगे सुनाता हूँ टोटल टी फिट करने के बाद, ठीक है। ये चाची के हाथ के लड्डू जितना टेस्टी उतना ही हेल्दी। बचपन से देखे ये जादू जादू है हर उस हाथ में जिसमें है राकेश। प्यार से बनाओ, प्यार से खिलाओ। उत्तर प्रदेश में महाकुंभ के आयोजन की तैयारी जोर शोर